गांव वाले। बारिश का सीजन आ गया और मैंने सेकेंड हैंड ट्रैक्टर खरीद लिया हूँ। अब तो लबालब जोताई करूंगा और अंधा पैसा छापूंगा। लेकिन भाऊ जुताई करवाने वाले तो पैसे नहीं देते, तो अपन अमीर कैसे बनेंगे? तू साला पनौती लगा रहा है। अपने खून पसीने की कमाई से नया ट्रैक्टर खरीद लिया हूँ। अबे हाथ वाथ लगाना मत, गंदा बंदा हो जाएगा। चलो भागो यहाँ से, साले नजर लगा दोगे। पर ये तो सेकंड हैंड ट्रैक्टर है। ए सेकेंड हैंड तेरे लिए होगा, मेरे लिए नया ट्रैक्टर है। नया अपनी मेहनत की कमाई से खरीदा हूँ। चल बे भाग यहाँ से। हेलो भाऊ, जल्दी से हमारे घर ट्रैक्टर ला लो, जुताई करानी है। हाँ ट्रैक्टर तो ला लूंगा, लेकिन जोताई करने के 2000 रुपए घंटा लगेगा। नया ट्रैक्टर खरीदा हूँ तो उसका उद्घाटन करूंगा तुम्हारे खेत में, तो 2000 रुपए घंटा लगेगा ना। अभी तो पुराना भी नहीं हुआ मेरा ट्रैक्टर। ठीक है, तो पुराना होगा जब लाना।